हेलो दोस्तों, नमस्कार। जिन भाइयों का आसाम राइफल में ट्रेडमैन का जो फॉर्म डाले हैं उनका एडमिट कार्ड आ गया है दोस्तों। आप लोग आई होप देख सकते हैं मैं कैसे चेक कर रहा हूं। आप लोगों को ऐसे ही चेक करना है। यहाँ से देखिए सरकारी रिजल्ट में भी आप चेक कर सकते हैं, वहाँ पे भी आया है। और देखिए किस तरह से मैं जो है कि चेक कर पा रहा हूँ। ये खुद मैं अपना जो है खुद अपना मैं एडमिट कार्ड चेक किया हूँ दोस्तों। और देखिए क्या क्या इसमें मांगा हुआ है। आईडी प्रूफ सब कुछ आपको लेके जाना है। यहाँ से देखिए अप्लाई लिंक पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे जाएंगे, ये रीप्रिंट पे जाएंगे। यहाँ पे आप क्लिक करना है आपको। यहाँ पे आपको अपना जीमेल आईडी और अपना यहाँ डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे कैप्च जो आया है उसको डालेंगे दोस्तों। उसके डालने के बाद दोस्तों देख सकते हैं मैं डाल दिया हूँ। अब डालने के बाद गेट डिटेल पे क्लिक करना है। गेट डिटेल के बाद यहाँ पे आपका आएगा प्रिंट कॉल लेटर। तो यहाँ पे आपको प्रिंट कॉल लेटर करना है दोस्तों। ये देखिए आई होप आप लोगों का जो है एडमिट कार्ड इस तरह से खुल के आ जाएगा दोस्तों। कॉल लेटर अधिकतर भाई हमें लगता है कि अधिकतर क्या सभी बंदों का जो है कि सुखोई में ही सेंटर बनाया है इसका। देखिए फिजिकल डेट जो है सुखोई आसाम में बनाया हुआ है दोस्तों। आप लोग मेरा देखिए 28 मई को ही खुद का मेरा फिजिकल 28 मई को कॉल लेटर है। और लमसम सही बंदों का जो है कि इसी डेट में, मतलब ये हमारा सफाई कर्मी का मैं फॉर्म डाला था और 28 मई को मेरा पड़ा हुआ है दोस्तों। आप लोगों को क्या क्या लेके जाना है? एजुकेशन सर्टिफिकेट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में डोमिसाइल सर्टिफिकेट मतलब अपना निवास प्रमाण पत्र, उसके बाद से कास्ट सर्टिफिकेट SC ST OBC EWS के लिए कास्ट सर्टिफिकेट वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये आपको इतना लेके जाना है दोस्तों। इतना और 10 फ़ोटो देखिए मांगा हुआ है पासपोर्ट साइज़ का, उससे भी लेके जाना है। और जो भी भाई हमारे ITI ट्रेड में फॉर्म मतलब भरे हैं वो ITI का सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। इतना सामान आपको सेंटर पे हर हाल में लेके जाना ही जाना है दोस्तों। ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक